बच्चों ये देखो कार। कार को हिंदी में कार कहते हैं। कार 4 पहियों वाली होती है और परिवार के साथ सफर के लिए इस्तेमाल होती है। बच्चों ये देखो बस। बस को हिंदी में बस कहते हैं। बस एक साथ बहुत सारे लोगों को ले जाती है। बच्चों ये देखो ट्रक। ट्रक को हिंदी में ट्रक कहते हैं। ट्रक भारी सामान एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाता है। बच्चों ये देखो मोटरसाइकिल। मोटरसाइकिल को हिंदी में मोटरसाइकिल कहते हैं। मोटरसाइकिल तेज चलती है और 2 पहियों वाली होती है। बच्चों ये देखो स्कूटर। स्कूटर को हिंदी में स्कूटर कहते हैं। स्कूटर चलाना आसान होता है और शहर में काम आता है। बच्चों ये देखो बाइसिकल। बाइसिकल को हिंदी में साइकिल कहते हैं। साइकिल पैडल से चलती है और सेहत के लिए अच्छी होती है। बच्चों ये देखो ऑटो रिक्शा। ऑटो रिक्शा को हिंदी में ऑटो रिक्शा कहते हैं। ऑटो छोटी दूरी के सफर के लिए उपयोग होता है। बच्चों ये देखो ट्रेन। ट्रेन को हिंदी में रेलगाड़ी कहते हैं। रेलगाड़ी पटरी पर चलती है और लंबी दूरी तय करती है। बच्चों ये देखो मेट्रो। मेट्रो को हिंदी में मेट्रो ट्रेन कहते हैं। मेट्रो शहर में तेज और समय पर चलती है। बच्चों ये देखो एरोप्लेन। एरोप्लेन को हिंदी में हवाई जहाज कहते हैं। हवाई जहाज आसमान में उड़कर बहुत दूर ले जाता है। बच्चों ये देखो हेलीकॉप्टर। हेलीकॉप्टर को हिंदी में हेलीकॉप्टर कहते हैं। हेलीकॉप्टर ऊपर नीचे सीधा उड़ सकता है। बच्चों ये देखो शिप। शिप को हिंदी में जहाज कहते हैं। जहाज समुद्र में लोगों और सामान को ले जाता है। बच्चों ये देखो बोट। बोट को हिंदी में नाव कहते हैं। नाव नदी और झील में चलती है। बच्चों ये देखो वैन। वैन को हिंदी में वैन कहते हैं। वैन में लोगों के साथ सामान भी ले जाया जाता है। बच्चों ये देखो स्कूल बस। स्कूल बस को हिंदी में स्कूल बस कहते हैं। स्कूल बस बच्चों को सुरक्षित स्कूल ले जाती है। बच्चों यह देखो टैक्सी। टैक्सी को हिंदी में टैक्सी कहते हैं। टैक्सी किराए पर चलने वाला वाहन है। बच्चों ये देखो एम्बुलेंस। एम्बुलेंस को हिंदी में एम्बुलेंस कहते हैं। एम्बुलेंस बीमार लोगों को अस्पताल पहुंचाती है। बच्चों ये देखो फायर ट्रक। फायर ट्रक को हिंदी में फायर ब्रिगेड गाड़ी कहते हैं। ये आग बुझाने के काम आती है। बच्चों ये देखो पुलिस कार। पुलिस कार को हिंदी में पुलिस गाड़ी कहते हैं। पुलिस गाड़ी सुरक्षा बनाए रखने में मदद करती है। बच्चों ये देखो ट्रैक्टर। ट्रैक्टर को हिंदी में ट्रैक्टर कहते हैं। ट्रैक्टर खेतों में काम करने के लिए इस्तेमाल होता है। चलो बच्चों आज 20 तरह के वाहनों के नाम सीख लिए। अब शेयर करो और सब्सक्राइब करके सीखते रहो।